रहमतुल्लाहि व बरकातहू मौलाना अब साहब का बहुत ज़बरदस्त बयान हम रमज़ान को कीमती कैसे बना सकते हैं तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए जजाकल्ला तो भाई देखो रमजान आया है और जा रहा है एक गया रोज़ा दूसरा गया तीसरा गया जी एक कि जी दूसरा अशरा ख़त्म नौ जी रमज़ान खत्म थोड़े दिनों में ये जुमला आएगा कि रमजान रमजान क्या हो गया खत्म हो गया और रमजान अगले साल भी आना है रमजान अगले साल भी आना है लेकिन हम होंगे कि नहीं, हम होंगे कि नहीं ये कोई पता नहीं रमजान आएगा अगले साल हमारा अगले साल होना कोई पता नहीं है पता नहीं किस किस का आखिरी रमजान है तो सब नियत करो इस रमजान को कीमती बनाना इंशाल्लाह જરા જોર સે ઇન્શા અલ્લાહ કો બોલાય ઓ જઝવો ન જાયે કો કરંટ ઓ ન જાયે બંદે સોફ નજારા હે કે રમઝાન હે મુજે સહી गुजारना હે અસે ય બોસે ગડબડ કરતે કે જુમ્મે જુમ્મે કા રોઝા રખતે હે ય બોસે ઇસલીયે આપ દેખો કે જુમ્મે કે દિન કેહ હોગા રશ જ્યાદા હોગા ફજર મે ભી બાકી نمازો મે ભી ये तो बच्चों को कहा जाता था छोटे बच्चों को कि चलो जुमा रोजा रखो ताकि उन्हें आदत पड़े ये बहुत सारे बाने हैं कि मुझे थे, मुझे शुगर है मुझे फुला है लोग कहते ना आधा किलो मिठाई खाके क्या कहते हैं अच्छा आप ले आई <laughs> ये बहुत से कहते मुझे डॉक्टर ने मना किया है देखो सच्ची बात कहो उस डॉक्टर की बात का एतबार है जो डॉक्टर दीनदार है जो बेदीन डॉक्टर उसकी बात का को कोई एतबार नहीं जिस डॉक्टर के दिल में रोजे का अहमियत ही नहीं है जिसके दिल में रोजे की अजमत ही नहीं है उसकी बात का क्या एतबार ये बहुत से रोजा कौन रखते यार बड़ा लंबा दिन है यार भूख लगती दुनिया की भूख बर्दाश्त नहीं कर सकता तो जहन्नम की भूख कैसे बर्दाश्त करेगा दुनिया की प्यास बर्दाश्त नहीं तो जहन्नम की प्यास कहां से बर्दाश्त करेगा रोजा नाम ही भूखा रहने का है रोजा नाम प्यास प्यासे रहने करने ये बहुत से कहते हैं सुबह ये खा लो वो खा लो सारे दिन भूख नहीं लगेगी और रोजा तो है इसी के भूख लगे प्यास लगे और बर्दाश्त करें अल्लाह के लिए भूख प्यास बर्दाश्त करो साहबा छोटे छोटे बच्चों को रोजा रखवाते थे छोटे बच्चों को साहबा छोटे छोटे बच्चों को रोजा रखवाते थे और शाम को जब बच्चों को भूख लगती प्यास लगती छोटे बच्चे हैं तो उनको बहराने के लिए कोई खेलने की चीज दे देते खेलते रहे वक्त पूरा करना रोजा रखवाना है बच्चों के साथ खैर खाही बच्चों को रोजा रखवाए कि नहीं नहीं स्कूल जाना होता है। स्कूल जाना जरूरी है रोजा रखना बच्चा दस साल का हो जाए नमाज ना पढ़े अल्लाह के नबी ने फरमाया इसकी पिटाई करो बालिग होने से पहले उसको नमाजी बनाना माँ बाप के जिम्मे है इस तरह उसके अंदर रोजे का एहतमाम पैदा करना माँ बाप के ज़िम्मे है बेहतरीन अति या बाप का बेटे के लिए क्या है उसको अदब सिखाओ उसको दीन सिखाओ बच्चों का सबसे पहला हक है उन्हें दीनदार बनाओ अम्मा अब्बा बूढ़े हैं उनके साथ खैरखाही वो रोज़ा रखें मसला आखरत का है एक दुनिया की भूख दुनिया की प्यास दुनिया की गर्मी दुनिया की तकलीफ़ है एक आखरत की तकलीफ़ है आखरत की तकलीफ से बचाना यह ज्यादा जरूरी है तो मेरे भाई और रमजान आता है चला जाता है हर साल आता है चला जाता है अभी भी आया चला जाएगा फायदा क्या उठाया इससे हासिल क्या किया नीयत करें इस रमज़ान को कीमती बनाना है इस रमज़ान से अपने अंदर तखवा पैदा करना है इस रमजान को अपनी जिंदगी के बदलने का जरिया बनाना है इस रमजान को हमें सही गुजारना है आ, कैसे जुबान का भी रोज़ा रखे आँख का भी रोजा रखे कान का भी रोजा रखे हाथ पाँव का भी रोजा हो दिल दिमाग का भी रोजा हो अपनी निगरानी करें दुनिया का सबसे आसान काम दूसरों की गलती पकड़ना और दुनिया का सबसे मुश्किल काम अपनी गलती पकड़ना अपनी अपनी, अपनी गलती पकड़ें, अपनी अपनी, अपनी अपनी गलती पकड़ें। आप सल्लम ने फरमाया जो आदमी झूठ बोलना नहीं छोड़ता झूठ पर अमल करना नहीं छोड़ता जो आदमी गलत काम नहीं छोड़ता अल्लाह को कोई जरूरत नहीं इस बात की वो खाना पीना छोड़ दे अल्लाह को कोई जरूरत नहीं इस बात की वो खाना पीना छोड़ दे ओ भाई रमज़ान है ओ भाई कीमती बना हो वक्त जहर न हो जिंदगी बड़ी कीमती है रमजान बड़ा कीमती है एक एक लम्हा कीमती है भाई रोज़ा रखना है भाई तरावी पढ़नी है भाई कुरान पढ़ना है जिक्र करना है दुआ मांगनी है शहरी में अब सब ने माशाला सुबह शहरी की अब अगर दो नफिल भी नहीं पढ़े तो कितने अफसोस की बात है कि तो सुबह उठ के भी नहीं पढ़े दस मिनट दुआ मांगी अफ्तारी में पंद्रह बीस मिनट दुआ मांगी हम अल्लाह के मोहताज हैं हम अल्लाह के मोहताज हैं बहुत ज्यादा मोहताज हैं हमारी हाज़तें पूरी करने वाला कौन है अल्लाह है। परेशानी से बचाने वाला अल्लाह है। अफतारी में दुआ मांगे हदीस में आता है अल्लाह को पसंद है कि अल्लाह से मांगा जाए अल्लाह को पसंद है कि लोग अल्लाह से कैसे मांगें गिड़ गिड़ आके मांगे हदीस में आता है दुआ में इसरार करो तकरार करो किसके साथ या जल जलाली जल जला एक राम या जल जलाली या जल जलालीहो जल जलाली इक्कीस दफा कोहो पचास दफा कोहो सौ दफा अल्लाह की रहमत मुतवजे होगी अल्लाह की रहमत खिंच के आएगी दुआओं का महीना है। हमाल का महीना है नियत करें दुआ मांगे और तीस चीज क्या करें कोशिश करें रमजान को कीमती बनाना है कैसे तीन काम करें नियत करें इस रमज़ान को कीमत ही बनाना है नियत करें इस रमजान को सही गुजारना है नियत करें इस रमज़ान रोजे में निखार पैदा करना है कमल पैदा करना है हुसन पैदा करना है खूबसूरती पैदा करनी है रोजे को शानदार बनाना है रोजे को जानदार बनाना है दूसरा दुआ मांगे दुआ अल्लाह मुझे तोफीक दे मैं इस रमज़ान कोकीीमती बनाऊँ अह मुझे तोफ़ी दे इस रमज़ान में अपने अमाल पूरे करूँ अलग मुझे तोफ़ी दे मैं इस रमज़ान को सही गुजार लूँ दुआ मांगे तीसरा तरतीब बनाएं तरतीब बनाएं तरतीब बनाएं क्या तरतीब बनाएं निज़ाम बनाएं ये मेरा घर का वक्त ये मस्जिद का वक्त यह कुरान का वक्त यह जिक्र का वक्त ये दुआ का वक्त ठीक है न जी कोशिश करेंगे ना इन श्ला तो मेरे भाई और बुज़ुर्गों जिस तरह हमने मौलाना इबादुल्ला साहब की यह पैरिकार गुज़ारिशनी जिसमें उन्होंने रमज़ान के बारे में इसी तरह बहुत से कीमती मालूम हमें फराम किया है तो आप लोग भी इस बयान को ज़्यादा से ज़्यादा सुने और अपने रमज़ान को कीमती बनाएँ क्योंकि सब का महीना है इसी में हमारा अजर है अल्लाह